तो आज की शुरुआत होती है दोस्तों छत से, और अपने सारे कबूतर बढ़िया तरीके से घूम रहे हैं। ये तो हमारी काली, ठीक है भाई, जब भी गेट खुलता है यहीं आके बैठ जाती है। ठीक है भाइयों, ये देखो अपने कबूतर बढ़िया ही तरीके से नहा रहे हैं, 2-3। ठीक है भाइयों, ये देखो अपने जाल के अंदर कुछ कबूतर बैठे हुए हैं। और गैस हमने ना अपने सामने वाला भाई का कबूतर उतार लिया था। ये देख सकते हो सराजी कबूतर है। ठीक है, ये देखो गाइस, ये देखो मैंने पकड़ लिया। छत पे अकेला ही था मैं, रोशन भाई तो बाद में आए थे। ये देखो, शौक करो भाई कबूतर का। टेप उप मारी है अभी मैंने। चलो इसको छोड़ते फिर दिखाता हूँ। ये देखो भाई छोड़ दिया। चलो कल मिलता है आपको ऐसे इंटरेस्टिंग ब्लॉग में, जब तक के लिए बाय।